डॉक्टर मीनाक्षी सिंह। आप सभी का मेरे चैनल डॉक्टर मीनाक्षी होम्योपैथिक कंसल्टेंट पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। जी हाँ, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि यदि आपके घुटने से या जॉइंट से कट कट की आवाज़ आती है तो ऐसा क्यों होता है, क्या क्या होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आज आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि ये किसी परेशानी की वजह से हो रहा है, किसी डिजीज़ की वजह से हो रहा है या फिर ये नॉर्मल प्रोसेस है। तो अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि जब मैं अपना अगला वीडियो अपलोड करूं तो उसका इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं कि घुटनों से कट कट की आवाज़ क्यों आती है, क्या रीज़न है इसके पीछे से। नॉर्मली ये कहीं भी किसी भी जॉइंट में इस तरह की आवाज़ हो सकती है, चाहे वो घुटने हो या आपकी कोहनी हो या फिर फिंगर्स, आपके जो स्मॉल जॉइंट्स हैं इनमें से। और नॉर्मली आप देखते होंगे कि कुछ लोग तो गर्दन को भी हिला करके उसमें से भी मतलब इस तरह की साउंड क्रिएट करते हैं कि आवाज़ आ रही है। लेकिन ये जो आवाज़ है ये हमेशा परेशानी वाली नहीं होती है। लेकिन जब आपको इस कट कट की आवाज़ के साथ में आपको पेन फील हो, साथ ही साथ डिस्कम्फर्ट लगे कि आपकी डेली रूटीन जो है इससे प्रभावित हो रहा है, तब आपके लिए ये परेशानी वाली बात है। तो ये जो कट कट की आवाज़ है, मीन्स की ये जो साउंड है, इससे पहले हम जानेंगे कि जॉइंट्स क्या है। जॉइंट एक्चुअली जहाँ पर भी जो बॉडी के जिस पार्ट में भी आकर के दो बोन कनेक्ट होते हैं। कनेक्ट होना मीन्स कि वो एक दूसरे से जुड़ते हैं, लेकिन उनके बीच में फिर भी थोड़ी सी गैपिंग ज़रूर रहती है। और उसी गैपिंग के बीच में एक फ्लूइड यानी पानी भरा रहता है, जिसे आप पानी बोलते हैं, जिसको बोलते हैं साइनोवियल फ्लूइड। साइनोवियल फ्लूइड की वजह से जो बोन्स हैं वो उनमें थोड़ी दूरी बनी रहती है और आपस में वो रगड़ नहीं खाती। मीन्स कि अगर वो फ्लूइड बीच में नहीं होगा तो जो बोन्स हैं वो रगड़ रगड़ के उसमें परेशानी क्रिएट होगी, वो जल्दी घिस जाएंगे, जल्दी कमज़ोर होंगे। तो इसका मेन रोल यही है कि गैपिंग करके और उसमें जो चिकनाई है उसको कम नहीं होने देता है। तो बोन्स जो हैं वो नॉर्मली कार्टिलेज हैं, टेंडन्स हैं और लिगामेंट्स इनसे कनेक्ट रहती हैं, जुड़ी रहती हैं। लेकिन जब आपके बोन्स के बीच में ये जो फ्लूइड है, साइनोवियल फ्लूइड, ये कम होने लग जाता है तो इसकी वजह से प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। मीन्स की चिकनाई कम होने लग जाता है, घुटने कमज़ोर होने लग जाते हैं, जॉइंट कमज़ोर होने लग जाती हैं और साथ ही साथ पेन और डिस्कम्फर्ट फील होता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, जो फ्लूइड है, जैसे आप जानते हैं कि पानी में बबल्स उठते हैं, इसी तरह से जो साइनोवियल फ्लूइड है उसमें भी बबल्स बन करके फूटते हैं। तो इसी को हम पॉपिंग साउंड भी बोलते हैं और क्रिपिटस भी बोलते हैं, जो कि नॉर्मल प्रोसेस है, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन अगर इस साउंड के साथ में आपको पेन फील हो रहा है, मीन्स असहनीय दर्द होने लग जाता है, आपका डेली रूटीन जो है मीन्स कि आपका उठना बैठना उसमें आपको दिक्कत होने लग जाती है, तो ये परेशानी की बात है। ऐसे केस में आपको डॉक्टर से ज़रूर ही कंसल्ट करना चाहिए। नेक्स्ट जानेंगे कि कब होता है, मतलब ये जो कट कट की आवाज़ आ रही, क्रिपिटस जो फील हो रहा है, साउंड आ रहा है, ये किस समय आता है। मेनली अगर आप जैसे उठ रहे हैं, आप बैठे हुए नीचे उठने लग गए, तब आपके घुटने से आवाज़ आ रही है। सीढ़ी चढ़ने में दिक्कत हो रही है, बैठने में दिक्कत हो रही है, बेड से उठ रहे हैं नीचे तो आवाज़ आ रही है। और साथ ही साथ में इस आवाज़ के साथ में अगर आपको दर्द हो रहा है तो ये प्रॉब्लम की बात हो रही है। नेक्स्ट, इसमें कौन कौन से लक्षण आपको देखने को मिलेंगे, क्या सिम्टम्स मिल सकते हैं। तो सबसे पहले तो जॉइंट में आपको दर्द होगा, दर्द के साथ में रेडनेस मिल सकता है, सूजन हो सकती है और साथ ही साथ डिस्कम्फर्ट होता है। मीन्स आपका जो डेली रूटीन है वो प्रभावित होने लग जाता है, उठने बैठने में परेशानी, सीढ़ी चढ़ने में दिक्कत होती है, उतरने में दिक्कत होगी। तो इस तरह से लक्षण दिखाई देंगे। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपको सिर्फ क्रिपिटस साउंड ही आता है और उसमें आपको कोई भी अदर लक्षण नहीं दिखाई पड़ते हैं। लेकिन अगर क्रिपिटस साउंड के साथ यानी पॉपिंग साउंड के साथ में आपको ये लक्षण दिखाई दे रहे हैं कि पेन है, स्वेलिंग है, रेडनेस है, डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है या इनमें से कोई भी लक्षण अगर आपको आ रहा है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर ही कंसल्ट करें। नेक्स्ट, किस में हो सकता है, इस तरह की परेशानी किस में हो सकती है। तो फर्स्ट, अगर आपकी एज ज़्यादा हो रही है, एज ज़्यादा मीन्स अगर आपकी एज जो है 50-60 से अबव है,
नॉर्मली तो आजकल कोई एज ग्रुप रह नहीं गया है किसी भी डिज़ीज़ के लिए। कम एज ग्रुप में ही आप देखते हैं कि लोगों की हड्डियां कमज़ोर होने लग जाती हैं, उठने बैठने में परेशानी होने लग जाती है। लेकिन फिर भी एक एज ग्रुप जो निर्धारित किया गया है कि कितनी एज ग्रुप के बाद में ऐसा हो सकता है, तो अबव 50 और 60 ये परेशानी नॉर्मली देखी जाती है। और साथ ही साथ अगर आप ओबेज़ हैं, ओबेज़ मीन्स कि आपका बॉडी वेट जो है वो बहुत ज़्यादा है। जैसे कि आप जानते हैं कि आपका जो पूरे बॉडी का वेट है वो आपके घुटने संभाले हैं, लेकिन अगर घुटने ही कमज़ोर होने लग जाएंगे तो उसमें परेशानी है। तो अपना बॉडी वेट जो है आपको कम करना है, क्योंकि उसकी वजह से भी ये परेशानी हो सकती है। थर्ड, अगर कोई एक्सीडेंटल केस है, आपको कभी चोट लगी है, इंजरी हुई है, तो उसकी वजह से भी ये दिक्कत हो सकती है। साथ ही साथ अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं, मीन्स गेम्स में हैं, आप एथलीट्स हैं, आप फुटबॉल खेल रहे हैं, बास्केटबॉल खेल रहे हैं, तो उसमें भी ऐसे सिम्टम देखने को मिल सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको गाउट है, अर्थराइटिस है, ऑस्टियोपोरोसिस है, बोन से रिलेटेड कोई डिज़ीज़ है, तो भी आप में ये प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी है, या फिर विटामिन डी की कमी है, तो इसकी वजह से भी आपकी हड्डियां कमज़ोर हो सकती हैं और इस तरह से पॉपिंग साउंड आपको सुनाई दे सकता है, मिल सकता है, डिस्कम्फर्ट भी फील हो सकता है। तो ये तो इसके कुछ मेन कारण थे। नेक्स्ट हम जानेंगे कि किस तरह से हम इससे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो इसका प्रिवेंशन जो है वो बेस करता है कॉज पे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर ओबेज़ हैं, तो अगर ओबेज़ हैं आप और इससे बचना चाहते हैं तो अपना वज़न जो है वो कम करने की कोशिश कीजिए। अगर आप अपने आप वज़न नहीं कम कर पा रहे हैं तो मैंने अपने वीडियो में इसका डाइट चार्ट भी डाल रखा है कि किस तरह से आप जल्द से जल्द अपना वज़न कम कर सकते हैं। तो उस डाइट चार्ट को फॉलो करके भी आप अपना जो वेट है वो मेंटेन कर सकते हैं। आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और इसके अलावा जैसे कि एक्सीडेंटल है, अगर एक्सीडेंटल केस है तो आपको परेशानी शुरू हुई है तो आप रेस्ट कीजिए और डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। स्पोर्ट्समैन है तो स्पोर्ट्समैन के लिए भी यही है कि अगर आपको ज़्यादा परेशानी हो रही है तो आप रेस्ट कर सकते हैं। और कैल्शियम और विटामिन डी की कमी है बॉडी में, तो ऐसे सप्लीमेंट्स लीजिए जिससे कि कैल्शियम की कमी पूरी हो सके। मीन्स कि आप दूध पीजिए, दूध से बनी हुई चीज़ें लीजिए, पनीर खाइए, और साथ ही साथ में सनलाइट से थोड़ा सा सनलाइट के कांटेक्ट में रहें, जिससे कि विटामिन डी की भी कमी ना होने पाए। सनलाइट से कांटेक्ट के मतलब ये नहीं कि आप दोपहर में जाकर के धूप ले रहे हैं। अर्ली मॉर्निंग में उठिए, जब सूर्योदय होता है थोड़ी देर धूप सेकिए, उसके बाद से अपने घर में वापस, या तो अपनी डेली रूटीन जो भी आपका काम है, वर्किंग है तो आप बाहर जाइए, अपना काम कीजिए। तो इस तरह से आप खुद को प्रिवेंट कर सकते हैं। उठने बैठने में थोड़ा सा एहतियात रखिए, सावधानी बरतिए। अगर आपको सीढ़ी चढ़ने में दिक्कत हो रही है तो थोड़े टाइम के लिए उसको परहेज कीजिए। तो ये सब आप कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेंगे प्रिवेंशन के साथ ही, तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो होम्योपैथिक में भी जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि मेन जो मेडिसिन होती है वो साइन एंड सिम्टम्स के अकॉर्डिंग दी जाती है। तो आज मैं कुछ खास होम्योपैथिक मेडिसिन बताने जा रही हूँ जो कि बहुत ही कॉमनली यूज़ होती है अगर इस तरह की प्रॉब्लम है तो इसमें सबसे पहली मेडिसिन है रस्टॉक्स। रस्टॉक्स बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। अगर आप बिस्तर से उठ रहे हैं, उस टाइम पे आपको जो है परेशानी फील हो रही है, चलने में दिक्कत हो रही है, क्रैकिंग साउंड भी आ रहा है, तो अगर ऐसी प्रॉब्लम है, और लेकिन जब आप लगातार चलने लग जाएंगे तो आपकी परेशानी जो है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी और आप बेटर फील करेंगे। तो ऐसी कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं रस्टॉक्स। तो रस्टॉक्स को आपको 200 पोटेंसी में यूज़ करना है। 2 बूंद सुबह लेना है और 2 बूंद शाम को लेना है। इस तरह से इस मेडिसिन को यूज़ करना है। अगली मेडिसिन जो कि है ब्राइनिया एल्बा। ब्राइनिया भी इसके लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। अगर क्रेपिटस आ रहा है आपको, मतलब कट कट की साउंड आ रही है आपके जॉइंट्स में, चाहे वो किसी भी जॉइंट में हो, उठने बैठने में दिक्कत हो रही है, नाइट में एग्रावेशन होने लग जाता है, आपकी जो परेशानी है वो रात में बढ़ जाती है, या फिर आपको चलने से आपकी परेशानी ज़्यादा हो रही है, एग्रावेट हो रही है, तो ये मेडिसिन बहुत ही यूज़फुल है। इस मेडिसिन को आप 200 पोटेंसी में ले सकते हैं। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम, दिन में 2 बार लेना है। नेक्स्ट मेडिसिन रूटा। रूटा अगर आपको हड्डी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम, हड्डी से रिलेटेड मीन्स कि अगर आपको एक्सीडेंटल इंजरी है, चोट लगी है किसी तरह से, बोन में परेशानी है, तो ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा रोल है इसका। तो रूटा को भी आपको 200 पोटेंसी में ही यूज़ करना है। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम, दिन में 2 बार लेना है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं जो कि है सिम्फाइटम।
सिम्फाइटम भी बोन्स के लिए कोई भी परेशानी है, चाहे वो एक्सीडेंट की वजह से इंजरी की वजह से बोन में परेशानी हुई हो, या ऑस्टियोपोरोसिस है, अर्थराइटिस है, या ऑस्टियोमेलेसिया है, किसी भी तरह की दिक्कत है तो सिम्फाइटम उसमें बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो सिम्फाइटम को मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करना है। इस मेडिसिन की आपको 10 बूंद सुबह, 10 बूंद दोपहर में और 10 बूंद रात में, दिन में 3 बार 1/4 कप पानी में डाल करके सुबह, दोपहर, शाम पीना है। और इसके अलावा एक और मेडिसिन एडवाइस करूँगी, अगर कैल्शियम की भी कमी है आपकी बॉडी में तो होम्योकैल नाम की टैबलेट आता है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। इस मेडिसिन का आपको 2-2 टैबलेट सुबह, दोपहर, शाम, दिन में 3 बार लेना है। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको इस तरह के लक्षण दिख रहे हैं तो आप ये मेडिसिन ले सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप मुझसे अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जा करके आप मुझसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, क्योंकि अगर किसी को भी इस तरह की परेशानी है तो जिससे उनको इससे छुटकारा मिल सके। और साथ ही साथ अगर आपको इस डिज़ीज़ से रिलेटेड कोई क्वेरी है, कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, मेडिसिन से संबंधित कोई जानकारी लेनी है तो आप मुझे मैसेज बॉक्स में जा कर के कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूँगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, बाय बाय।